जी मैं वीरपाल कौर सेखों जैतो। जिवें कि सारे स्टूडेंट जानते हैं तुसीं तैयारी कर रहे हो पंजाब जिहड़ा हैगा ट्रिपल्स बोर्ड दीयां पोस्टां आईयां सीगीयां टाइप टेस्ट सीगा पंजाबी दा ते इंग्लिश दा टाइप टेस्ट। सारे जाने जिवें आपां एक तैयारी करदे हुंदे सी पंजाबी जिहड़ी खिलारे.com ते स्टूडेंट आ जिहड़े काफ़ी परेशान आ क्योंकि जिहड़ा अजकल खिलारे ते अपना इंग्लिश दा टेस्ट आपां लगाने उहदा रिजल्ट तां आ रिहा बट जी पंजाबी का आप टैसट लगाने तो जो आप सारा टैसट है जो 10 मिनट का टैसट आप लगाने उस तो बाद जो रिजल्ट आना होंगे जो उत्थे समथिंग रॉन्ग आ रहा मतलब जो पंजाबी का आप टैसट लगाने रिजल्ट नहीं आ रहा कि सारे बच्चे जोड़े खिलारे.com काफ़ी उन्होंने मैसेज से कमेंट भी कर रहे हैं भी तुम जल्दी तो जल्दी जी मिसटेक है जी सुधारो पर वो काफ़ी टाइम हो गया लंबा समा हो गया पिछले मंथ तो वो जी प्रॉब्लम है वो ठीक नहीं हो रही। तो मैं इतने साढ़े सेंटर के भी असी तैयारी करवाने स्टूडेंट्स को मैं भी एग्जाम देना असी खुद भी तैयारी करते हैं तो मैं भी खिलारे तो जिमें इंग्लिश कर रही इंग्लिश का रिजल्ट आ रहा बट हुण सारे परेशान से भी पंजाबी की तैयारी है जी कित्थों करिए। तो मैं तुहानूं एक साइट है जी उसका नाम दस्सण लगी हाँ पंजाब पोर्टल पंजाब एग्जाम पोर्टल उत्थे तुसीं जाना उत्थे पंजाबी ते इंग्लिश का टैसट लगा सकते हो। उत्थे उवें पंजाबी का मॉक टैसट आ जिवें अपने कोल 30 मिनट के 30 वर्ड के एक 10 जिमें पैराग्राफ आते थे जिदा आप टैसट के देखा से पिछली बार जो पंजाब ट्रिपल्स बोर्ड का टैसट होया सी तो उवें तुहानूं चंक के रूप में पैरे आएंगे उदा ही तुसीं जिवें खिलारे.com ते करदे सी उवें तुसीं एंटर करना है उदा ही तुहाडा रिजल्ट है जो आएगा। तो तुहानूं जिहड़ी पंजाबी दे विच दिक्कत आ रही आ वो तुहाडी सॉल्व हो जूगी। पंजाब एग्जाम पोर्टल वो वाली साइट पर तुसीं जाना तो उत्थों जी तैयारी है वो सारे स्टूडेंट आ जोड़े तुसीं कर सकते हो। मैं परमात्मा अगे अरदास करदी हाँ कि जेड़े जेड़े भी बच्चे टाइपिंग के टैसट की पंजाबी इंग्लिश के टाइप टैसट की तैयारी कर रहे हैं वो सारे बच्चे पास होण ते तुहानूं परमात्मा तुहानूं सारिआं नूं सफलता बख्शे। धन्नवाद जी। जैतो एक गल होर है तुहाडे नाल करनी सी जो जैतो साडा कंप्यूटर सेंटर है कोटकपुरा रोड के उत्ते टच स्टोन कंप्यूटर टाइपिंग सेंटर ते असीं जिहड़े सारे टैसटां की तैयारी करवाउने जिहड़े भी बच्चे इंग्लिश का पंजाबी टाइप टैसट की तैयारी कर रहे हैं नीचे मैं डिस्क्रिप्शन तो अपने नंबर दे दूँगी मोबाइल नंबर जिन्हें भी तैयारी करनी हो या कोई भी जानकारी लैनी हो तुहाडे तो कोई पंजाबी च वर्ड नहीं पै रहा कोई सिंबल नहीं पै रहा तो वो भी तुसीं हैल्प लै सकदे मैं तुहानूं प्रॉपर जिहड़ी वो जानकारी देऊँगी जिदा असी तैयारी कर रहे हैं छोटिया छोटिया जिवें कि कुछ गल्लां होंदियां जो आप टाइप टैसट देन जाने तो वो इदा होंदा भी एक नर्वस हो जाते हैं बच्चे कई बार टाइपिंग स्पीड भी होंदी है अपनी तां भी टैसट नहीं निकलता तो छोटे छोटे जो मतलब तुहाडी नॉलेज दीयां गल्लां जिहड़ियां कि तुहानूं टैसट है जिहड़ा पास करन दे विच हैल्प जिहड़े भी छोटे छोटे पॉइंट होंदे जिहड़े अपने टैसट पास करने लई पॉइंट होंदे छोटे छोटे वो समय समय ते मैं तुहानूं वीडियो बना के वो भी असीं पाउंदे रहांगे साडे पेज ते साडे चैनल ते साडे चैनल नूं जरूर सबसक्राइब कर लिओ जिहड़े भी सबसक्राइबर नवे हन जिन्हां ने भी टाइप टैसट पास करना वो साडे नाल जुड़े रहिओ। थैंक यू।